और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अपलायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड, बेस्ट के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर्स कूलर एलईडी टेलीविजन सेमी अन मशीन्स, प्लस शनिवारी रात्री किरकोळ कौटुंबिक वादातून गंभीर स्वरूपाचं चा भांडण झालं या घटनेत जेठानीने आपल्या कुटुंबातील सदस्यांसह हो, देवराणीवर हल्ला करून मारहाण केल्याची माहिती मिळाली आहे घटनेत गंगिया देवी गणेश साहू या जखमी झाल्या असून त्यांना तात्काळ उपचारासाठी सेंट्रल रुग्णालयात दाखल करण्यात आलंय पोलिसांकडून मिळालेल्या माहितीनुसार शनिवारी रात्री सात ते आठ वाजण्याच्या दरम्यान गंगिया देवी आणि त्यांची जेठानी निर्मला देवी साहू यांच्यात किरकोळ कारणावरून वाद झाला वाद वाढत जाऊन त्याचं रूप भांडणात झालं आरोप आहे की निर्मला देवी त्यांचे पती रमेश साहू आणि मुलगा अमरनाथ साहू यांनी एकत्र येऊन गंगिया देवी यांच्यावर हल्ला केला यह हल्लिया जख्मी गंगिया देवी यांना उपचारासाठी मध्यवर्ती रुग्णालयात दाखल करण्यात जख्मी से पती गणेश साहू हे वाहन चालक असून दोन्ही कुटुंबे एकाच परिसरात भाड्याने रहता मैं काम पे थे दादर में तो स्त्री में मारपीट किया मेरे साथ उनके मेरे वाइफ के साथ उसके बाद में बोलता मेरा उनका भाई का लड़का बोलता था उनको बुलाओ माधव बुलाओ ऐसा गाली देता था हम लड़का को गाली देता था उसको बुलाओ उसको बुलाओ मारेंगे मर गया तो मरने दो वो कोई गम नहीं है पैसा दे के निकल जाऊंगा ऐसा क्या बोलता था हमको बोल रहा था उसने कि पचास हज़ार तुमने रुपया लिए हैं लेकिन मैं पैसा इसके लिया भी नहीं पैसा उसको वाइफ में मैं एक पाँच साल हो गया पाँच तीस हज़ार रुपये खुद दिया था वो पैसा रिटर्न नहीं किया और पुलिस चौकी में बोल रहा था कि तुमको मैं पचास हज़ार रुपया दिया हूँ उनको रुपया दो नहीं तो तुम तुमको वाइफ को ऐसी ही मारूँगा ऐसी एक बार का बात नहीं है सर जी ये घड़ी घड़ी तीन बार चार बार हो गया है कितना हम माफ़ करेंगे ये अभी गलती मान रहे हैं आज गलती मैं मंजूस कर लूँगा फिर कल फिर दस ग्रह फिर वही हाल करता है किस टाइम करेंगे सर जी हमको भी छोटा छोटा बच्चे हैं उनको भी बच्चे पर ध्यान देना पड़ेगा लेकिन एक बार दो बार माफ कर दो तीसरा बार ये हो गया सर जी मारने के बाद जब बेहोश हो गया फिर सोना ने निकाल लिया सोना नहीं है इसमें पुलिस जिस शिकायत तो में, तो में किया था पुलिस वाले अभी आके देखे हैं देख के गया बोला कल शाम को आऊँगा या सुबह आऊँगा चेकअप करके गया हुआ है रोन पे आए थे पुलिस वाले भी देखो मैं आए थे आके गया हुआ है बोला कल फिर आता हूँ बेहोश में था मेरा वाइफ अभी भी बेहोश में है बात नहीं कर पाता है मतलब जब आपको वाइफ बात कर पाएंगे आपको वाइफ जब बात कर पाएंगे फिर आप सेंड से बात करके फिर मैं हिसाब कर करता हूँ। ब्यूरो रिपोर्ट्स वानंद मीडिया उलास नगर। ताज़ा ख़बरों की सटीक जानकारी स्वानंद न्यूज़ लास्ट सब्सक्राइब करा और बेल आइकन पर क्लिक करा।